Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. How are you all? I hope you all are fine and fit. Okay, open your progressive English book, page number 1515. Let's start with me. Put your finger under the A words. What is the first sound? क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि हमें जो पिक्चर बनी हुई है उसकी फर्स्ट साउंड बतानी है। ठीक है, यूनिट 1 लेसन 6 वर्ड्स एंड फोनिक्स। ओके, ये क्या लिखा हुआ है? एन एप्पल, एन एप्पल, एप्पल। जब हम एप्पल बोलते हैं तो सबसे पहले किसकी साउंड आती है? ए। किसकी साउंड आती है? ए। उसके बाद है एन एंट। क्या है ये? एन एंट। तो एंट के सबसे पहले भी किसकी साउंड होती है? ए की। तो यहाँ पे हमें रेड जो है वो कुछ कह रहा है। रेड राइम्स विथ कैट, व्हाट अदर वर्ड्स राइम विथ कैट। इसका मतलब है कि जो रैट होता है उसका राइमिंग वर्ड क्या बन रहा है? कैट। अब कैट का क्या राइमिंग वर्ड बनेगा? आप लोगों ने सोच के मुझे बताना है, सबने मैसेज करना है कि कैट का जो राइमिंग वर्ड है वो क्या बनेगा। राइमिंग वर्ड बच्चों उसको कहते हैं जिसकी आवाजें जो होती हैं, साउंड जो होती हैं वो एक जैसे होते हैं, लाइक कैट, रैट। तो अब कैट का आप लोगों ने सोचना है और बताना है। चलें, अब पुट योर फिंगर अंडर द बी, रीड रीड द वर्ड्स वर्ड्स वर्ड्स, मैच द पिक्चर्स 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 टू द वर्ड्स। इसका क्या मतलब है? रीड द वर्ड्स, वर्ड्स को पढ़ें, मैच द पिक्चर टू द वर्ड्स, और उन पिक्चर्स को वर्ड्स के साथ मैच करें। अब इधर वाला जो कॉलम है वो है फोनिक्स वर्ड। कौन से हैं? फोनिक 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 वर्ड्स। फोनिक वर्ड कौन से होते हैं बच्चों? फोनिक वर्ड वो होते हैं जिनको हम साउंड के साथ रीड आउट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, र एट रेड। ए और टी की साउंड जो होती है इसको मिला के पढ़ा जाता है एट। क्या पढ़ा जाता है? एट। तो र एट रेड, म एट मैट, ख एट कैट। अब इसको हमने मैचिंग करना है। र एट रेड को ऑलरेडी मैच किया हुआ है बुक वालों ने। उसके बाद क्या है? म एट मैट, तो मैट को मैट के साथ मैच कर देना है। ख एट खैट, तो खैट को खैट के साथ मैच कर देना है। इसी तरह यहाँ पे देखें, हम यहाँ पे लिखा हुआ है साइड वर्ड्स। साइड वर्ड्स, साइड वर्ड्स का मतलब बच्चों ये होता है जिसको हम देख के वैसे ही बता देते हैं और उनके स्पेलिंग के साथ भी उनको पढ़ के बता सकते हैं। जैसे O R A N G E, ऑरेंज। A P P L E, एप्पल। N E C K, नेक। L A C E, लस, नेकलस। ऑरेंज, एप्पल, नेकलस। अब हमने देखना है ऑरेंज कहाँ पे है। ऑरेंज को ऑरेंज के साथ मैच, एप्पल को एप्पल के साथ मैच, नेकलेस को नेकलेस के साथ मैच। ये आप लोगों ने खुद ही करना है। ठीक है, अब नीचे हम देखते हैं, सारे बच्चे मेरे साथ मिलके पढ़ेंगे। सी पे फिंगर रखें। ट्रेस ट्रेस एंड कंप्लीट, ट्रेस एंड कंप्लीट द वर्ड्स वर्ड्स विथ द करेक्ट लेटर्स। अब उन्होंने क्या कहा है? उन्होंने कहा है ट्रेस करें और वर्ड्स को कंप्लीट करें। किसके साथ? लेटर्स के साथ। कौन से लेटर होते हैं? जो स्टार्टिंग पे हमने ऊपर देखा था,
एन एप्पल, एन आंट के सबसे पहले क्या आता है? स्टार्टिंग साउंड क्या होता है पिक्चर का? सबसे पहले है मैट। मैट का उन्होंने स्टार्टिंग साउंड हमें खुद से ही लिख के दे दिया है, मैट जी। अब हमने इसको ट्रेस करना है, म एट मैट। इसी तरह अब हमने देखना है ये पिक्चर किसकी बनी हुई है नंबर 2 पे, बताएं तो। ये बनी हुई है नेकलेस की। किसकी बनी हुई है? नेकलेस की। अब यहाँ पे देखें, हमने नेकलेस पढ़ा भी था। अब हमने नेकलेस के स्पेलिंग मैच कर लिए कि ये नेकलेस के स्पेलिंग बाकी तो सारे सेम है, लेकिन क्या नहीं है इसका स्टार्टिंग साउंड? बोलें जरा, नेकलेस। नेकलेस तो न है, तो न हमने यहाँ पे प्यारा सा करके लिख देना है और इसको हमने ऐसे बाकी के सारे लेटर्स को ट्रेस कर लेना है। ठीक है, अब यहाँ पे ऐसे ट्रेस करने के बाद आपने खैट को देखना है। खैट का स्टार्टिंग साउंड क्या होगा? ख। ऑरेंज का स्टार्टिंग साउंड क्या होगा? ऑरेंज। ऑरेंज तो ओ आ रहा है। रैट। रैट। रैट का स्टार्टिंग साउंड क्या आ रहा है? र। तो एप्पल। एप्पल का स्टार्टिंग साउंड क्या आ रहा है? ए। तो इसी तरह हमने नीचे वाले म जो है ये भी ट्रेस करने हैं और इन बाकी सारी ब्लैंक्स को आप लोगों ने खुद सॉल्व करना है। ठीक है, और पेज नंबर 1515 सॉल्व करके अपनी मैम को सेंड कर देना है। ओके, अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।